आज हम आपको देसी मुर्ग की करी बनाने की विधि बताने जा रहे हैं। इसके लिए हमने लिया है मीडियम साइज में कटा हुआ देसी मुर्ग करीब 1 किलो। मसाले में हम इस्तेमाल करेंगे कटा हुआ अदरक, 10 से 12 छिली हुई लहसुन की कलियां, हरी मिर्च, कटा हुआ प्याज, हल्दी का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक, धनिया पाउडर। खड़े मसाले में हम इस्तेमाल करेंगे तेजपत्ता, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग और बड़ी इलायची। मैरिनेट करने के लिए हमें आवश्यकता होगी ताजे दही की। मैरिनेट करने के लिए हमें लगेगा अदरक और लहसुन का पेस्ट। लहसुन और अदरक को हम मिक्सर में पीस लेंगे। आधा पेस्ट हम चिकन को मैरिनेट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। पेस्ट को चिकन में डाल दें। 4 बड़े चम्मच दही मिलाएं। और साथ ही करीब आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम चिकन को कम से कम 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। झोंक लगाने के लिए हम लाल मिर्च और धनिया का पेस्ट तैयार करेंगे। इसके लिए हम लेंगे 2 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 2 चम्मच धनिया का पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी। इसका हम पानी डालकर पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने से मसाला अच्छे से मिलकर फूल जाएगा और भूनते वक्त यह जलेगा नहीं। पेस्ट को हम 15 मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे। पानी पर्याप्त मात्रा में डालें ताकि मसाला अच्छे से पानी सोख ले। चिकन मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसे प्रेशर कुकर में सौते करेंगे। सौते करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे कम से कम 2 टेबल स्पून शुद्ध घी। शुद्ध घी की जगह आप रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घी गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे खड़े मसाले जैसे कि लौंग, दालचीनी और काली मिर्च। बड़ी इलायची और तेज पत्ते का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। खड़ा मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे और अच्छे से भुनेंगे। कुकर को आप मध्य आंच पर रखें। चिकन को आप अच्छे से चलाएं और तब तक भूनें जब तक कि चिकन अपना पानी न छोड़ दें। मध्य आंच पर भूनते रहें। चिकन ने पानी छोड़ दिया है। हम इसमें मिलाएंगे करीब 1 चम्मच नमक,
नमक स्वाद अनुसार ही डालें। चिकन भून गया है, इसने पानी अच्छी तरह से छोड़ दिया है। अब हम इसमें डालेंगे करीब 200 ml पानी और चिकन को कम से कम 12 से 15 मिनट तक प्रेशर कुकर में पकाएंगे। मसाला बनाने के लिए हम कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच शुद्ध घी का इस्तेमाल करेंगे। घी गर्म होने पर आप इसमें कटे हुए प्याज डालकर भूनेंगे। साथ ही हम इसमें मिलाएंगे बचा हुआ लहसुन अदरक का पाउडर। लहसुन अदरक के पेस्ट और प्याज को मिलाकर भूनते रहें जब तक कि प्याज हल्के ब्राउन ना हो जाए। प्याज हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे मिर्च और धनिया का पेस्ट। पेस्ट को प्याज के साथ अच्छी तरह से मिक्स करें। मसाले को अच्छी तरह पकाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा पानी। पानी डालने से मसाला जलेगा नहीं और ये अच्छे से भुन जाएगा। मसाले को तब तक भूनें जब तक कि यह अपना घी न छोड़ दे। कटी हुई हरी मिर्च डालकर कुछ देर और भूनें। आप देखेंगे कि मसाले ने घी छोड़ दिया है। मसाला भूनकर तैयार है। इसमें हम स्वाद अनुसार थोड़ा नमक और मिक्स कर सकते हैं। भुने हुए मसाले को अब हम उबलते हुए चिकन में डाल देंगे। मसाले को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर कम से कम 12 या 15 मिनट तक मध्य आंच पर उबलने देंगे। 12 से 15 मिनट हो चुके हैं। करी लगभग बनकर तैयार है। इसका स्वाद उभारने के लिए अब हम इसमें डालेंगे बड़ी इलायची का पाउडर। आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। करी बनकर तैयार है, जिसे आप चपाती और चावल के साथ सर्व कर सकते हैं।